हेलो फ्रेंड्स, झारखंड की असली खूबसूरती बरसात में निकल कर आती है और अभी के मौसम में हम आ चुके हैं एक खूबसूरत जगह जिसका नाम है हुंड्रू फॉल। तो आइए घूमते हैं। हिंदुस्तान का एक हरा भरा स्टेट जिसका नाम है झारखंड, जो अपनी खूबसूरती और वाटरफॉल के लिए जाना जाता है। ऐसा ही एक खूबसूरत लोकेशन है हुंड्रू फॉल, जो झारखंड की राजधानी रांची से 45 किलोमीटर की दूरी पर है। तो दोस्तों, रांची से हुंड्रू फॉल जाने के लिए दो रास्ते हैं। एक तो आप सिकिदरी होके जा सकते हैं और दूसरा आप गेतल सूद की तरफ से भी जा सकते हैं। तो आइए चलते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, हुंड्रू फॉल का मेन गेट एंट्रेंस जो है अभी क्लोज है। ये सिर्फ कोविड-19 की वजह से। कोई बात नहीं, चलिए हम आपको दूसरे स्पॉट पे ले चलते हैं जहां से हम आपको हुंड्रू फॉल का टॉप व्यू दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं हुंड्रू फॉल। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है जैसा कि आप देख सकते हैं, और इस वाटरफॉल की हाइट 320 फीट है और ये सुबर्णरेखा रिवर से मिलती है। दोस्तों, हुंड्रू फॉल उतरने के लिए आपको 500 सीढ़ियाँ उतरनी होंगी, तब आप फॉल के नीचे तक जा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपको ये व्लॉग कैसा लगा हमें लाइक, शेयर और कमेंट करके बताएं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर ले, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। थैंक यू।